क्रिकेट इंजन एक बहुत ही अच्छा कंटेंट क्रिएटर है, अगर हम उनको रोस्टर ना माने तब, क्योंकि क्रिकेट भाई ने ना रोस्टिंग में बहुत बुरी तरीके से हक दी। पहली बात तो मुझे ना इनके नाम से दिक्कत है। तेरे दिक्कत होने से ना किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। वैसे फर्क ना मेरे रोस्ट करने से भी किसी को नहीं पड़ता। निश्चय वह इतना प्यारा सा, इतना भोला सा बंदा है जो आज तक क्रिकेट हुआ ही नहीं। उसका नाम देखो, क्रिकेट इंसान। भाई क्रिकेट इंसान तो भाई कैरी मिनाटी का नाम होना चाहिए था। टीगो भाई का एक गेमिंग चैनल भी है जहाँ पे वो गेमिंग के अलावा सब कुछ करते हैं, क्योंकि गेमिंग उनसे हो नहीं पाता है और वो देखो जज बने पड़े हैं एक गेमिंग शो पे। भाई ने ना लिटरली में रिएक्शन देने के लिए 2 चैनल बना रखे।